सत्यवान ने कहा, विशाल नेत्रों वाली सावित्री हरी हरी बांसों से भरे हुए इस वन में वसंत में रति की वृद्धि करने वाले एवं नेत्र तथा नासिका को सुख प्रदान करने वाले इस मनोहर आम के वृक्ष को देखो। इस वन में फूलों से लदे हुए इस लाल अशोक वृक्ष को भी देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो यह वसंत मेरा ही परिहास कर रहा है। दाहिनी ओर दक्षिण दिशा में जलते हुए अंगार की सी कांति वाले फूलों से लदे हुए किंशुक वृक्षों से युक्त इस रमणीय वनस्थली को देखो। सुगंधित पुष्पों की सुगंध युक्त वन पतियों निकली हुई वायु उदारता पूर्वक हम लोगों की थकावट का नाश कर रही है। विशाल लोचने इधर पश्चिम में फूले हुए करके पुष्पों से युक्त स्वर्णिम शोभा वाली नोभायमान हो रही है। सुंदरी तिनिस के लता समूहों से वनस्थली का मार्ग अवरुद्ध हो गया है। पुष्पों के समूहों से विभूषित हुई वो पृथ्वी कितनी मनोहर लग रही है। मधु से उन्मत्त हुए भ्रम समूहों की गुंजार के व्याज से मालूम पड़ता है कि कामदेव हम जैसे पथिकों को मारने के लिए धनुष की प्रत्यंचा खींच रहा है। नाना प्रकार के फलों के आस्वादन से उल्लसित मुख वाले कोकिलों के स्वर से निनादित एवं सुंदर तिलक वृक्षों से सुशोभित यह वनस्थली तुम्हारे ही समान शोभा दे रही है। आम की ऊंची डालों पर बैठी हुई कोकिला मंजरी की धूल से पीत वर्ण होकर अपने सुरीले शब्दों से चेष्टाओं द्वारा कुलीन पुरुष को भांति अपना परिचय दे रही है। कामी मधुकर वन में गुनगुनाता हुआ प्रत्येक पुष्प पुष्पों की धूल से धूसरित प्रियतमा का अनुसरण करता हुआ उड़ रहा है। 1-10 वन में तरुण पुंसकोकल अनेक पुष्पों के रहते हुए भी अपनी प्रियतमा की चोंच के अग्रभाग से खंडित हुई आम्रमारी का स्वाद ले रहा है। कौवा वृक्ष के अग्रभाग पर बैठकर पंखों से बच्चे को छिपाकर बैठी हुई अपनी प्रसूता पत्नी को चोंच के अग्रभाग से आनंदित कर रहा है। अपनी पत्नी के साथ कामदेव से अभिभूत हुआ तरुण कपिंजल तीतर निचले भूभाग पर बैठा हुआ आहार भी नहीं ग्रहण कर रहा है। विशाल नेत्रे चटक गौरैया अपनी प्रिया की गोद में स्थित हो बार रमण करता हुआ कामीजनों को उत्कंठित कर रहा है। अपनी प्रिया के साथ वृक्ष को डाली पर बैठा हुआ ये शुक पंजे से शाखा को खींचता हुआ उसे फलयुक्त सा कर रहा है। इस वन में मांसाहार से तृप्त युवा सिंह निद्रा में लीन हो सो रहा है और उसकी प्रियतमा उसके पैरों के मध्य भाग में शयन कर रही है। पर्वत की कंदरा में बैठे हुए व्याघ्र दंपत्ति को देखो, जिनके नेत्रों की कांति से गुफा भिन्न सी दिखाई दे रही है। ये गैंडा अपनी प्रिया को जीभ के अग्रभाग से बार चाट रहा है और अपनी उस प्रिया द्वारा चाटे जाने पर आनंद का अनुभव कर रहा है। वो वानरी अपनी गोद में सिर रखकर गाढ़ निद्रा में सोते जूक आदि जंतुओं को निकालकर सुख दे रही है। वो हुए पति को बिडाल पृथ्वी पर लेटकर पेट को दिखाती हुई अपनी प्रियतमा को नखों और दांतों से काट रहा है, परंतु वास्तव में वो पीड़ा नहीं दे रहा है। 11-20 ये खरगोश दंपति पीड़ित होकर अपने पैरों को शरीर में छिपाकर सो रहे हैं। ये कानों द्वारा ही जाने जा सकते हैं। सूक्ष्म कामात हाथी कमलयुक्त सरोवर में स्नान कर कमल डंठलों के ग्रासों से प्रिया को संतुष्ट कर रहा है। पीछे पीछे चलने वाले अपने बच्चों से घिरी हुई शुकई प्रियतम के मार्ग पर चलती हुई प्रियतम के द्वारा उखाड़े गए मोथों को खाती जा रही है। इस वन में दृढ़ अंगोला एवं शरीर में कोचते हुए काम मही भागती हुई प्रिया के पीछे दौड़ रहा है। सुंदरी अपनी प्रिया के सहित इस मृग को देखो, जो कुतूहलवश मुझे मनोहर कटाक्षों से देख रहा है। देखो, वो मृगी स्नेहयुक्त हो अपने सोगों के अग्रभाग से प्रियतम को ढकेलती हुई पिछले पैर से मुख को खुजला रही है। अरे, उस श्वेत चमरी गाय को देखो, जो चमर के पीछे चली जा रही है। इधर कामायत चमर खड़ा है और गर्व के साथ मेरी ओर देख रहा है। धूप में बैठे हुए उस नीलगाय को देखो, जो अपनी प्रिया के साथ आनंद पूर्वक जुगाली कर रहा है और ककुड पर बैठे हुए कौवे का निवारण कर रहा है। प्रिया के साथ उस बकरे को देखो, जो वेर वृक्ष की मोटी शाखा पर फल खाने की इच्छा से अगले दोनों पैरों को रखे हुए है। सरोवर में विचरण करते हुए हसीनी सहित उस अत्यंत निर्मल हंस को देखो, जो सुप्रकाशित चंद्रबिंब की शोभा धारण कर रहा है। सुंदरी चक्रवाक अपनी प्रिया के साथ कमलों से सुशोभित सरोवर में अपनी प्रिया को फूली हुई पद्मिनी के समान कर रहा है। ऐसा कहकर सत्यवान ने फिर कहा, सुंदर भौहों वाली, मैं फलों को एकत्र कर चुका तथा तुम पुष्पों को एकत्र कर चुकी, किंतु अभी ईंधन का कोई प्रबंध नहीं किया गया, अतः अब मैं उसे एकत्र करूंगा। भामिनी, तब तक तुम इस सरोवर के तट पर वृक्ष की छाया में बैठकर क्षण भर प्रतीक्षा करते हुए विश्राम करो। सावित्री बोली, कांत, जैसा आप कहेंगे मैं वैसा ही करूंगी, परंतु आप मेरे नेत्रों के सामने से दूर न जाया, क्योंकि मैं इस घने वन में डर रही हूँ।